ਆਹ ਦੇਖੋ ਮੁੰਡਿਓ, ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਈਟਾਂ ਨੇ। ਕਿਉਂ ਵੀ ਕਿਆ ਨੇ ਬਾਤਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਤਾਂ ਲਓ ਜੀ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਮੌਕੇ 'ਤੇ, ਹਜੇ ਕੱਲ੍ਹ ਵਾਲਾ ਵਲੌਗ ਇੱਥੇ ਰੈਂਡਰ ਹੋਣ ਦਿਆ, 95% ਹੋਣ ਵਾਲਾ। ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਆਹ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ 9/11 ਦੀ ਲੁੱਕ, ਠੀਕ ਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਖਾਸ ਏਡੀ ਵਧੀਆ ਲੁੱਕ ਆਉਣੀ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਠੀਕ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਮਾੜੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆਪਾਂ, ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਚੰਗੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕੁਛ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਟਾਇਰ ਨੇ, ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਲਿਬੜਨਗੇ ਰੇਤਾਂ 'ਚ, ਅਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਲੁੱਕ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਫਰਕ ਪੈ ਜੇ, ਜਾਂ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਛੱਤਰੀ ਅਜੇ ਲੱਗਣੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੁੱਕ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਜੇ। ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਆਪਾਂ ਐਵੇਂ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹਨੂੰ, ਇੱਕ ਦੋ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਠੀਕ ਆ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਟਾਇਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਵਾਧੂ ਨੇ, ਟਾਇਰਾਂ ਦੀ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਗੀ। ਜੇ ਪਾਉਣੇ ਹੋਏ ਆਹ ਵਾਪਸ ਪਾ ਦਾਂਗੇ, ਫਰੰਟ ਵਾਲੇ ਟਾਇਰ ਜੇ ਚੌੜੇ ਪਾਉਣੇ ਹੋਏ ਚੌੜੇ ਪੈ ਜਾਣਗੇ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਜੇ ਟਾਇਰ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰਿੰਟ ਕਰਕੇ ਪਾਉਣੇ ਹੋਏ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹ ਵੀ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਉਹ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਆ। ਪਰ ਆਹ ਟਾਇਰ ਹੁਣ ਨਿਊ ਹੋਲੈਂਡ ਨੂੰ ਰੱਖਾਂਗੇ ਆਪਾਂ। ਮੇਰੇ ਦੋ ਪਲੈਨ ਨੇ ਕਿ 2 9/11 ਬਣਾਉਣੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਣਾਉਣਾ ਕੰਪਲੀਟ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕੰਪਲੀਟ ਮਤਲਬ ਵੀ ਸ਼ੋਅ ਸਾਰੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਹੋਊਗੀ। ਇੱਕ 9/11 ਬਣਾਉਣਾ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਇਕੱਲੀ ਟੈਂਕੀ ਲੱਗੀ ਹੋਊਗੀ, ਸ਼ੋਅ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਇੰਜਣ ਬਣਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਚੰਗਾ ਤਗੜਾ ਟਰੈਕਟਰ ਬਣਾਉਣਾ। ਉਹ ਮੇਰਾ ਫਿਊਚਰ ਪਲੈਨ ਹੈ, ਹਜੇ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਪਰ ਫਿਊਚਰ ਪਲੈਨ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ। ਕਈ ਵਾਰ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਵਾਂ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਕਰ ਦਿਓ ਵੀ ਆਹ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਕਦੇ ਕਹੀ ਸੀ ਵਲੌਗ 'ਚ ਆਪਾਂ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਜੇ, ਠੀਕ ਆ। ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਵਲੌਗ ਹੋ ਗਿਆ ਰੈਂਡਰ ਆਪਣਾ, ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਅਪਲੋਡ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਅੱਜ ਦਾ ਮਿਸ਼ਨ ਇੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਣੇ ਪਾਰਸਲ ਆਉਣੇ ਸੀਗੇ, ਆਉਣੇ ਸੀ ਮਤਲਬ ਕੱਲ੍ਹ ਆ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੇ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਛ ਆਇਆ ਉਹ ਸਾਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਕੋਈ ਵਿਖਾ ਦੇਣਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵਲੌਗ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਲਾਂ, ਮੇਜ਼ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਖਾਲੀ ਕਰ ਲਾਂ, ਬਹੁਤ ਖਲਾਰਾ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ। ਰਸ਼ੀਅਨ ਟੈਂਕ ਦੇ ਵੀ ਟਾਇਰ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਲੱਥੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਏ, ਮੇਜ਼ ਆ ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਠੀਕ ਆ ਮੁੰਡਿਓ। ਲਓ ਵੀ ਮੁੰਡਿਓ, ਆ ਗਏ ਆਪਾਂ ਵਾਪਸ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਮੇਜ਼ ਦੀ ਹੋ ਜਾਊ ਸਫਾਈ, ਅਤੇ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਅਤੇ ਟਰੈਕਟਰ ਆਪਣਾ ਖੜਾ 9/11, ਵੇਖਣ 'ਚ ਇੰਨਾ ਵੀ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਲੁੱਕ ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਆਉਂਦੀ ਟਰੈਕਟਰ ਦੀ। ਅਸਲ 'ਚ ਨਾ ਪੁਰਾਣੀ ਲੁੱਕ ਜਿਵੇਂ ਬਾਹਲੀ ਪਸੰਦ ਸੀਗੀ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਦੀ ਚੇਂਜ ਹੋਈ ਆ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਅਜੀਬ ਲੱਗਣ ਦੀ ਸੀਗੀ, ਪਰ ਨਹੀਂ, ਇੰਨੀ ਮਾੜੀ ਨਹੀਂ ਗੀ ਲੁੱਕ ਇਹਦੀ। ਅਜੇ ਡਰਾਈਵਰ ਬਿਠਾਉਣਾ ਉੱਤੇ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਛੱਤਰੀ ਲੱਗ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਹੁੱਡ ਨਾ ਖਰਾਬ ਸੀਗੀ, ਜਿਵੇਂ ਵਿੱਚ ਬਬਲ 'ਚ ਬਣੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰੇ ਪੇਂਟ ਕਰਤਾ। ਇਹਦੇ ਨਾ ਟਾਇਰ ਜਿਵੇਂ ਬਾਹਲੇ ਵੱਡੇ ਨੀਗੇ, ਪਰ ਨਾ ਚੌੜੇ ਚੌੜੇ ਟਾਇਰ ਜਿਵੇਂ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਣ ਦੇਣੇ। ਪਿਛਲੇ ਵੀ ਚੌੜੇ ਹੋ ਗਏ, ਅਗਲੇ ਟਾਇਰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਚੌੜੇ ਨੇ। ਇਹਨੂੰ ਚਲਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹਜੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਅਜੇ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਕੀਤੇ ਨੀਗੇ। ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵਾਇਰਿੰਗ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰੀਏ। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ ਔਡਰ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਆਈ ਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਆਹ ਦੇਖੋ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਟੋਟਲ 3 ਪਾਰਸਲ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਇੱਕ 'ਚ ਆਸਮਾਨ ਆਇਆ, ਇੱਕ 'ਚ ਆਸਮਾਨ ਆਇਆ, ਇੱਕ 'ਚ ਆਸਮਾਨ ਆਇਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਛੇਤੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ 3 ਵੋਲਟ ਵਾਲੀਆਂ LED ਲਾਈਟਸ, ਠੀਕ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ 3 ਵੋਲਟ 'ਤੇ ਚੱਲਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ, 3 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 6 ਵੋਲਟ 'ਤੇ। ਅਤੇ 5 ਰੰਗ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਹ ਰੈੱਡ ਹੈ, ਗ੍ਰੀਨ ਹੈ, ਬਲੂ ਹੈ, ਯੈਲੋ, ਅਤੇ ਆਹ ਵਾਈਟ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ, ਹਾਂ ਆਹ ਵਾਈਟ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ 9/11 ਵਾਲੀ ਫਰੰਟ ਵਾਲੀ ਲਾਈਟ ਸੀ ਨਾ, ਇਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਇੱਕ, ਇਹ ਸਾਈਡ ਦੀ, ਇਹਦਾ ਕਾਣਾ ਜਿਹਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਨਵੀਆਂ ਔਡਰ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੰਗਵਾਉਣੀਆਂ ਸੀ ਵਾਈਟ ਹੀ ਲਾਈਟਾਂ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਔਨਲਾਈਨ ਆ 5 ਰੰਗ ਵਿਖੇ, ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਵਾਈਟ ਦੇ ਨਾਲ ਆ 3 ਅੱਡ ਰੰਗ ਸੀਗੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਅੱਡੋ ਅੱਡ ਰੰਗ ਵਾਲੀਆਂ ਲਾਈਟਾਂ ਮੰਗਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਹੁਣ ਆ ਜਿਵੇਂ ਯੈਲੋ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਲੱਗ ਜੂ 9/11 'ਚ, ਅੱਗੇ ਯੈਲੋ ਲਾਈਟ ਜਗੂਗੀ, ਉਹ ਵੇਖਣ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੂਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਬਲੂ ਲਾਈਟ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਜਿਵੇਂ ਨਿਊ ਹੋਲੈਂਡ 'ਚ ਲੱਗ ਜੂਗੀ, ਇਸ ਟਰੈਕਟਰ 'ਚ ਲੱਗ ਜੂਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਰੈੱਡ ਹੈ ਆਪਣੇ ਅਰਜਨ 'ਚ ਲੱਗ ਜੂਗੀ, 855 'ਚ ਲੱਗ ਜੂਗੀ। ਜਿਹੜੀ ਹਰੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਜੌਂਡੀਅਰ ਆਪਣੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਜੂਗੀ। ਅਤੇ ਵਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਜੇ ਲਾਉਣੀ ਕਿਤੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਈ ਰਹਿਣ ਦਿਉ। ਅਤੇ ਆਹ ਲਾਈਟਾਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਤਾਂ, ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਆਹ ਮੈਂ 2 ਸਰਵੋ ਟੈਸਟਰ ਮੰਗਵਾਏ ਸੀਗੇ। ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਵੋ ਟੈਸਟਰ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਹ ਸੜ ਗਿਆ, ਮਤਲਬ ਵੀ ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਥੇ ਪਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਆਹ ਸਰਵੋ ਟੈਸਟਰ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਇਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਖਰਾਬ ਹੋਣ ਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਮੇਰੀ ਆਪਦੀ ਗਲਤੀ ਸੀਗੀ, ਮੈਂ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਪਾਵਰ ਸਪਲਾਈ ਦੇ ਦਿੱਤੀ 12 ਵੋਲਟ ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਪਾਵਰ ਸਪਲਾਈ ਵੈਸੇ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ 4.8 ਵੋਲਟ ਲੈ ਕੇ 6 ਵੋਲਟ, ਅਤੇ ਜੇ ਇਹ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੋਲਟੇਜ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਫਿਰ ਇਹ ਸੜ ਜੂਗਾ। ਇਹ ਚੀਜ਼ ਉਦੋਂ ਧਿਆਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਮੈਂ 12 ਵੋਲਟ ਵਾਲੀ ਬੈਟਰੀ ਕਨੈਕਟ ਕਰਤੀ ਸਿੱਧਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ 2 ਆਰਡਰ ਕਰਤੇ ਸੀਗੇ। ਇੱਕ ਪਾਰਸਲ 'ਚ ਆਇਆ ਟੈਸਟਰ, ਅਤੇ ਆਹ ਇੱਕ ਪਾਰਸਲ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਿੰਟਰ ਦਾ ਸਮਾਨ, ਠੀਕ ਹੈ ਮੁੰਡਿਓ। ਆਹ ਦੇਖੋ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਐਕਸਟਰੂਡਰ ਵਾਲੀ ਮੋਟਰ ਹੈ ਇਹਦੀ,
आ जिहड़ी मोटर मैं नवीं ऑर्डर करती सी क्योंकि प्रॉब्लम हजे तक मैनूं समझ नहीं आई। हजे तक भी मैनूं यह नहीं पता कि मोटर दे विच कोई दिक्कत है भी मोटर चेंज करिया इहदी जिहड़ी प्रॉब्लम है सॉल्व होगी कि नहीं होंगी। मैं मंगा ली उंज मोटर, मैं कहा भी अपने को दो प्रिंटर हैगे ने, यह मोटर की तो जरूरत पैंदी ही रही है, जे आ मोटर ठीक भी हुई तो आप एक्सट्रा च रख लेंगे, पर एक बार आप मोटर चेंज करांगे दी हुण इहो करदा मैं, वो मोटर ला के उंदी जगह आ मोटर फिट कर दें। तो उस दे नाल इत्थे फैन आ गए ने, ठीक है एक्सट्रा, तो फैन भी लाना आप जिवें इधर लगा हुआ फैन सेम इहदे नाल दा ही फैन एक इधर ही साइड भी फिट करना, ठीक है इहदी वायरिंग वगैरह करनी पेगी, थोड़ा टाइम लगेगा इस करके रुकना पेगा आपां नूं। तो दो फैन मंगाए ने मैं, एक एस प्रिंटर वास्ते तो दूजा एस प्रिंटर वास्ते, मैं कहा जिंदा भी कल नूं अपग्रेड किया सिस्टम सारा, तो इहदे लई दो फैन लावांगे। तो आ जिहड़ी मक्खी जी भी आ गई इहदी इत्थों वाली, आ जिहड़ी आपां इत्थे कसनी सी ना वह मक्खी आ गई सीगी, तो वह मैं कस भी दित्ती है। आ देखो इत्थे चेंज करती है मैं, तो पहला नालों फर्क पै गया, पहला इहदे च आ मक्खी सीगी इदां दी, आ देखो ठीक है मुंडियो। तो लो भी मुंडियो इत्थे चलाया सी आपां प्रिंटर, तो आ दो जरूरी पार्ट प्रिंट करने सीगे इस करके चलाउणा पिया मैनू, ठीक है। तो आ देखो तुसीं चैक करो 911 की लुक, वैसे तो इंस्टाग्राम से रील वेख ही ली होगी तुसीं, उन्दे तो सब नूं पहलां पता लग जांदा। तो कनैक्शन वगैरह करते आ, वायरिंग हो गई है, बैटरी विच रखी गई है, प्लस जिहड़ियां फ्रंट वालियां लाइटां वह भी चेंज हो गई ने, ठीक है। बाकी तुहानूं मैं लाइटां चला के विखाउणा, तो आ देखो मुंडियो इदां दीआं लाइटां ने, ठीक है कनैक्ट कर दईए, कटाई वगैरह सब कुछ ओके आ। पर ना ट्रैक्टर की स्पीड घट गई है थोड़ी जी, ठीक है उनका रीज़न टायर निकल गया, टायरों का साइज थोड़ा छोटा होया, ट्रैक्टर की स्पीड घट गई है, जोर बढ़ गया, जोर तो इतने परखिया नहीं जाना, जोर तो कल बाहर चलावे आप शूट करांगे ट्राले से उदों पता लगेगा जोर का कितना को फर्क पिया। तो उस दे नाल आ जिहड़े पार्ट मैं इहदे वास्ते प्रिंट किए सीगे, इहदा जिहड़ा रिम है ना वह मैं छोटा प्रिंट किया, मैं कहा वेखण नूं सोहणा लगेगा, पर ना वेखण च इन्ना सोहणा लगन नहीं सी दिया, इस करके अड कवर मैं प्रिंट करते आ, इहदे विच पै जाणगे फिर फरंट वाले ते बैक वाले दोवें जिहड़े रिम ने वह वाइट हो जाणगे। तो आ वेट पुरानी इहदे च लाते मैं एक बारी, मैं कहा अगे देखांगे जे कोई वधिया होर डिजाइन मिलिया, ठीक है नहीं तो एक बार इहदे नाल ही सार दे टायर बाहर ना आउण। तो बाकी लुक सारी तुहाडे सामणे आ, तो एक चीज़ तो मैं कमेंट चाहिए ने अज वाले व्लॉग से, ठीक है वह जरूर करो कि इनदियां जिहड़ियां लाइटां ने उन्हां दा रंग आपां चेंज करिए कि येलो ही रहन दईए, क्योंकि गोपी नाल होई सी गल मेरी हुणे, तो वह कहिंदा सीगा भी इनदियां लाइटां दा रंग चेंज कर भी इत्थे रैड ला, ठीक है। तो अपने कोल इत्थे ऑप्शन तुहानूं मैं पहले विखाए सीगे, गोपी तो कहिंदा भी रैड ला, ठीक है लाल रंग सोहना लगेगा, तो मैं कहा चलो कोई नहीं देखते हैं नाले व्लॉग च पुछ लैने कि कमेंट आते हैं। तो हुण दस्सो तुसीं कि किहड़े रंग दीआं लाइटां लाईए, येलो ही रहन दईए या रंग चेंज करिए। तो बाकी एक दो कमेंट आए थे कि इहदा बंपर लम्मा करो, पहला इहदा बंपर लम्मा सीगा, मैं आप छोटा बंपर लाया क्योंकि ना ट्रैक्टर इहदे विच रखे नहीं जांदे फिर दिक्कत आउंदी है। आ हुण होलैंड है इह भी पूरा पूरा बंपर बनाया मैं, आ वेखो यार पूरा एवें धक्का करके फिर बंद हुंदा है, इधर देखो ठीक है। तो आ हुण जिवें अपना स्वराज है हुण इहदा बंपर इन्ना बाहर रह जांदा, आ बंद ही नहीं हुंदा, इस करके मैं ज़्यादा लम्मा बंपर जिदा लाउंदा नहीं। बाकी चलो अगे देखांगे आपां बंपर ला देंगे कोई दिक्कत नहीं गी, ठीक है। तो उस दे नाल होर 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 तो अज का कोई प्रोग्राम है नहीं गा, हाँ एक मोटर चेंज करनी प्रिंटर की, यह मैं हुणे कोई चेंज करदा वा, इधर टायरां ते मैं कम कर लगा सी, पहला मेरा फुल प्लैन सीगा कि आ टायर प्रिंट करदा वा, ठीक है पूरी तैयारी कर ली सी मैं, फिर कैंसल करता क्योंकि मैं कहा भी अपने को टायर बहुत ज़्यादा पए ने पहला ही, तो ये टायर चैक करते हैं आप इन्हों चु कोई ना कोई टायर आपने ट्रैक्टर के फिट करते हैं क्योंकि इदा पे फिर अपने किसी काम के नहीं गए, ठीक है इन्हों यूज़ करिए आप टायरों, तो इस करके फिर मैं नवे टायर प्रिंट करने का प्लैन एक बार कैंसल करता, तो इन्हों चु टायर लभदे हैं नाले तुम मैं सारे टायर विखा, वैसे तो पहला कलैक्शन विखाया हो शायद, तो अज फिर वेख लो कोई चक्कर नहीं, ठीक है। तो कलैक्शन विखाने तो पहले मैं तुम्हें दस दिना कि इन्हों चो कोई भी टायर वेचण वास्ते नहीं गा, ठीक है एक सिंगल टायर भी नहीं गा वेचण वास्ते,
इस करके वेचण वाला कमेंट ना करो कि टायर वेचने आ कि नहीं वेचने। ठीक है, मैं पहला क्लीयर करता भी टायर आप वेचने नहीं है। तो मैं तुहानू विखाउण दिया वा नाले आप वेखण दिया वा कि टायर मौके दे आपां यूज़ कर सकते अपने ट्रैक्टरां दे। मैनू इदां लगन दिया सी ना नवें टायर प्रिंट किए ही ट्रैक्टरां वास्ते पर ना मैं यूज़ नहीं किए, इस करके मैं टायर सारे चैक करके वेखण दिया वा कि टायर कोई मिस तो नहीं हो गया। मुंडियो आ देखो तुसी टायर ही टायर, हाँ आ देखो इन्हां टायरां दी मैं गल करन दिया सीगा। आ तीन गुड्डी वाले रेडियल टायर जिहड़े हुंदे ने इह प्रिंट कीते सी मैं पहलां, मैनूं याद सीगा पर ना इह जिवें हुण तक यूज़ नहीं किते मैं। इन्हां दी आ सपोर्टां सपूटां ला के देखदे आ इन्हां दी क्वालिटी किद्दां दी है। आ फ्लैक्सीबल फिलामेंट नाल प्रिंट कीते सी, सपोर्ट भी नहीं लाई हजे टायरां दी, पर एक ही टायर विखन दिया मैं दूजा टायर नहीं आ रहा। ठीक है, दूजा टायर भी लग गया, दो टायर ने कि इन्हों का साइज़ का फर्क है, इन्होंने तो साइज़ का फर्क है यार थोड़ा जहा, यानी कि जो दो टायर ने तो टायर होर भी होंगे यार जरूर। लभो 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 टायर लभो, चलो कोई नहीं टायर लभ लें आप इतने कितने होने ने। आ डब्बे च देख लो टायरों के डब्बे तो फुल भरे पैने, पर मैं लगता इन्हें ना 3D प्रिंट किया कोई भी टायर नहीं है, इन खोलन का फायदा नहीं है, खिलारा ही पावे ज़्यादा। इन्हें ना पुराने टायर इदा के पत्थर वाले टायर होंगे जो पक्के, अपने रशियन टैंक के जोड़े ओरिजिनल टायर सन ये भी पे ने, इन्हों भी किसी ट्रेटर से पाने। JCB के टायर ने पर जिदा इन्हों की शेप लगभग सेम ही है ना। आप देखते हैं आ टायर पाने फरंट पर किसी ट्रैक्टर ना कोई ना कोई जुगाड़ मैं इदा ना होना। हाँ जोड़े इन्ने वेखो टायर के ढेर लगे पैने, इन चो ही टायर आप यूज़ करा अपने ट्रैक्टर के टायर देखो। ठीक है, आ टायर फरंट पर जिमें मैं देखा इन टायर भी 4x4 भावें नहीं गाँव ट्रैक्टर तभी इन टायर आप फरंट पर पावे। आ देखो 4x4 काफ़ी वधिया, आ तो अपने आँदे ने 8-11 दे ने। चलो मुंडे मैं लभदा टायर ढंग दे एक पासे करदा वा, बाकी फिर सारे टायर वापस पा देने बेच। आप लो भी मुंडे फ्रंट वाले टायर से फुल कैप चढ़ाता मैं वाइट कलर का, तो लुक ठीक ही है वेखन च, इन्ना माड़ा नहीं गा, इस करके फिलहाल ज़्यादा छेड़खानी नहीं करते आप इन इदा ही रखते आने। ठीक है, जिन्ना मौके पर ट्रैक्टर तैयार हो गया एक बार इन्ने वीडियो शूट करते हैं तो उस तो बाद फिर अगे देखा। तो महीना एक तो मेरा प्लैन है कि इदा ही रखना, टायर भी नहीं चेंज करने, कुछ नहीं चेंज करना। तो महीने तो बाद फिर देखा जो तो बोर हो गए इन्हें तो पूरा, तो फिर आप चेंजेस करा। ठीक है, लाइट वाला एक काम करना आप कमेंटा के हिसाब न देखा। ठीक है, उस दे नाल मेरा प्लैन सगा कि आप प्रिंटर वाली मोटर भी चेंज कर ही देने, लगते हाथ हूँ जो कम हो जाए चंगा। तो आ मोटर आई है नवी, मोटर करते हैं रिप्लेस। लो भी मुड़े मोटर आप करती चेंज अपने प्रिंटर की, नवी मोटर फिट करती है तो टैसटिंग भी कर ली सी मैं। तो आ देखो पुरानी मोटर तो खोल के देखन दिया अंदरों किदा दी होंगी, तुहानू पता हाथ टिकते नहीं जिन्ना चर अंदर की चीज़ वेखने लई है उन्ना चर दिल में तसली जी नहीं मिलती। तो इन्हें कोयल वेखो कितनी ज़्यादा है, तो बहुत ही पावरफुल मोटर होंगी है क्योंकि इनकी RPM बहुत घट होंगी है पर ना टॉर्क बहुत ज़्यादा होंगे। आ टायर का डिजाइन वेखो तो आ टायर का डिजाइन वेखो इन फर्क है। ठीक है, आना बिल्कुल एवं स्पाट जहा लगता वेखन च, तो आ टायर के ना गुलाई है काफ़ी वधिया वेखन च, आ टायर ज़्यादा सोहना लगता। आ मेरा पहला डिजाइन है साउन पहला जोड़ा मैं डिजाइन किया ना वो आए, उस तो बाद फिर मैं आ डिजाइन किया पर आ मैं कोई खास वधिया लगा नहीं, उदों भी नहीं लगा तो हूँ भी नहीं कुछ लगन दिया खास वधिया। तो देखते हैं आप टायर दोबारे डिजाइन करा हूँ रीडिजाइन करा टायर। ठीक है, आ टायर एक ही पीस है मेरे को, मैं डब्बा वेख लिया सारा होर मैं पीस लभ्या ही नहीं, सिर्फ एक सिंगल पीस ही आ टायर का। तो लो भी मुंडियो इतने एक काम होर करता मैं निका जा, आ करो चेक तुसी जूनियर च आप लाइटा लाती हैं हरिया। ठीक है, मैं लाइटा बंद करके दिखा तेन जगा के क्यों भी क्या ने बातें कनेक्ट कर लिए स्टेबल हो जाओ। चला के तो आप वेखन भी जिम्मे हरिया लाइटा लाया पावर बात की।
ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਪੜਨ ਦੇ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਵਾਲੇ ਵਲੌਗ ਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਕਮੈਂਟ ਆਇਆ ਬਾਈ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜੌਨ ਡੀਅਰ ਦੀ ਸ਼ੋਅ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਨਾ ਦੂਜੀ ਫਿਟਿੰਗ ਕਰੋ ਟਰਬੋ ਵਾਲੀ ਜਿਵੇਂ ਇੰਜਨ ਦਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ 911 ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਾਉਣ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗੂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਟਰੈਕਟਰ ਦਾ ਇੰਜਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਅੱਡ ਹੁੰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਹ ਵੀ ਕਮੈਂਟ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਟਾਇਰ ਨੇ ਨਾ ਇਹ ਹੋਲ ਲੈਂਡ ਨੂੰ ਵੀ ਪਾ ਕੇ ਵੇਖੋ ਠੀਕ ਆ ਤੇ ਚਲੋ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਨਾ ਆਹ ਟਰੈਕਟਰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਵਧੀਆ ਰਿਸਪੌਂਸ ਮਿਲਿਆ ਠੀਕ ਆ ਅੱਜ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਰੀਲ ਪਾਈ ਸੀਗੀ ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕਮੈਂਟ ਆਏ ਨੇ ਨਾਰਮਲ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਕਮੈਂਟ ਆਏ ਨਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਟਰੈਕਟਰ ਸਿਰਾ ਲੱਗਣ ਦਿਆ ਠੀਕ ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਹਿੰਦਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਰਸਨਲੀ ਵੀ ਜੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਿਰਾ ਲੱਗਣ ਦਿਆ ਉਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੀ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਹੀ ਸੀ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਟਾਇਰ ਨਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਛੋਟੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਲੁੱਕ ਜਿਵੇਂ ਇੰਨੀ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਆਊਗੀ ਪਰ ਨਾ ਟਰੈਕਟਰ ਵਾਕਈ ਵੇਖਣ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਇਹਨਾਂ ਟਾਇਰਾਂ ਨਾਲ ਅੱਜ ਦਾ ਲੋ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਇੱਥੇ ਐਂਡ ਵੇਖਣ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਵੀਰ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਵੇਂ ਨੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਮਿਲਦੇ ਆਪਾਂ ਸਵੇਰੇ ਨਵੇਂ ਵਲੌਗ 'ਚ ਠੀਕ ਆ